النون قلم من وحي القرآن نون النون يكتب لي شعرا موزون نون النون قلم من وحي القرآن نون النون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین میں ہوں آپ سب کی ہوسٹ حافظہ عروج اقبال پروگرام کیو قاعدہ کے ساتھ انشاءاللہ اس پروگرام میں ہم قاعدہ صحیح تلفظ اور مخارج کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے تاکہ ہم قرآن پاک کو اسی طرح پڑھیں جس طرح نازل ہوا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا کہ بے شک ہم نے قرآن پاک کو عربی میں نازل کیا ناظرین کیونکہ قرآن پاک عربی میں نازل ہوا ہے اس لیے ہمیں قرآن پاک کو عربی لب و لہجے کے مطابق پڑھنا چاہیے اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن پاک میں سورہ مزمل میں ارشاد فرمایا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا کہ تم قرآن پاک کو صحیح مخارج اور لب و لہجے کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر پڑھو تو ہمیں بھی قرآن پاک ویسے ہی پڑھنا چاہیے جس طرح پڑھنے کا حکم ہے اپنے پروگرام کا ہم باقاعدہ آغاز کریں گے لیکن اس سے پہلے ہم اپنے پروگرام کے فارمیٹ کو جان لیتے ہیں انشاءاللہ ہر سبق کے آغاز سے پہلے ہم سبق کا تعارف اور سیکھنے کا مقصد پیش کیا جائے گا تاکہ آپ سب ذہنی طور پر تیار ہو جائیں کہ آج ہم کیا سیکھنے والے ہیں اگلے مرحلے میں ہم سبق سمجھیں گے اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ سب سے اور یہاں موجود اپنے بچوں سے سبق کی مشق کرواؤں گی اور پھر بالآخر یہاں موجود اپنے بچوں سے میں سبق سنوں گی انشاءاللہ اپنے پروگرام کے اختتام میں ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ سیکھیں گے جی تو پروگرام میں ہمارے ساتھ یہاں پیارے بچے بھی موجود ہیں چلتے ہیں اپنے بچوں کی طرف انہیں سلام عرض کریں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں آپ سب الحمدللہ جی تو جیسے کہ آپ سب نے سنا کہ آج کی جو ہماری کلاس شروع ہونے والی ہے وہ عربی حروف کے مخارج کو سیکھنا ہے بچوں عربی حروف تہجی میں جس بات کا جاننا ضروری ہے وہ ان کی کل تعداد ہے ان کی کل تعداد 29 یعنی کہ 29 ہوتی ہے الف سے لے کر یا تک الف سے لے کر یا تک کی اسکرین پر آپ سب کے سامنے شو ہو رہا ہے آپ سب مل کر میرے ساتھ پڑھیں گے بڑھتے ہیں اپنے لیسن کی طرف جی الف الف با با تا تا سا سا جیم جیم حا حا خو خو دال دال لال لال رو رو زا زا سین سین شین شین صاد صاد جی ضاد ضاد طا طا غا غا عين عين غين غين فا فا قاف قاف كاف تا لام لام جی تو آپ نے پڑھا لام لام نہیں پڑھیں گے پڑھیں گے لام لام میم میم نون نون واو واو ہا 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 کو ہم تھوڑا بھاری آواز میں پڑھیں گے ہا ایک بار پھر سے پڑھیں گے ہا ہا حمزہ حمزہ یا یا جی تو ایک بار پھر ہم اپنے لیسن کو پڑھیں گے ناظرین آپ سب بھی مل کر میرے ساتھ پڑھیں گے الف الف با با تا تا سا سا جیم جیم حا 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 کو ہم پھر سے ادا کریں گے مل کر پڑھیں حا حا
दाल दाल राल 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 जाल नहीं पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे राल एक दफा फिर से पढ़ेंगे राल जाल रो जा जा सीन सीन शीन शीन स्वाद स्वाद दौद तो आइन आइन एक बार फिर से आइन को हम ठीक से अदा करेंगे आइन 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 जी गोइन गोइन फा फा कॉफ कॉफ काफ काफ लाम लाम मीम मीम नून नून वाव जी तो ये हमने पढ़ा हुरूफे तहजी हमने ये कौन से पढ़े हैं हुरूफे तहजी हुरूफे तहजी में इंशाल्लाह हम बच्चों को सिखाएंगे हर्फ की पहचान क्या होती है हर्फ के मखारिज क्या होते हैं और हर्फ की अदायगी किस तरह करनी चाहिए इंशाल्लाह हम बच्चों को ये बताएंगे जी तो बढ़ते हैं स्क्रीन की जानिब आप सब मिलकर मेरे साथ पढ़ेंगे अलिफ जी नेक्स्ट लेटर पढ़ेंगे बा नेक्स्ट लेटर पढ़ेंगे ता जी पढ़ेंगे नेक्स्ट लेटर सा को हम एक बार फिर से आपको बताती चलूं हम सा नहीं पढ़ेंगे हम नरमी के साथ पढ़ेंगे सा जी पढ़ेंगे सा जी अब हम इनकी शेप्स को समझेंगे इनकी शेप्स को हम समझेंगे अरबी हरूफ तहजी का पहला हर्फ बच्चों अलिफ होता है पहला हर्फ अलिफ है जो वन की तरह दिखता है आप लोग मुझे बताइए किसकी तरह दिखता है वन की तरह और स्ट्रेट लिखा जाता है ठीक है स्ट्रेट लिखा जाता है अलिफ अलिफ जी एक दफा फिर से पढ़ेंगे अलिफ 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 के बाद आने वाले थ्री लेटर्स की शेप सेम है आपने उनके नीचे ऊपर और नीचे मौजूद डॉट्स की मदद से पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है आपने उनके ऊपर मौजूद डॉट्स की मदद से पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है अलिफ के बाद मुझे बताइए कौन सा लेटर आता है बा के नीचे मौजूद वन डॉट से आपने पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है बा मिलकर पढ़ेंगे बा जी और अगर टू डॉट्स ऊपर की जानिब हों तो वो कौन सा लेटर है ता जी वो कौन सा लेटर है ता एक बार फिर से पढ़ेंगे ता और थ्री डॉट्स ऊपर की जानिब हों तो वो कौन सा लेटर है सा जी तो अब मैं आपके सामने यहाँ पर लिखूंगी आप सब मिलकर मुझे बताएंगे बा के नीचे वन डॉट शो होता है कितने डॉट वन डॉट फिर से बताएंगे बा के नीचे याद रहे आपने बा के नीचे मौजूद वन डॉट से पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है बा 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 उसके बाद कौन सा लेटर है ता बा के बाद लेटर आता है बच्चों ता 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 के ऊपर कौन से डॉट कितने डॉट होते हैं दो डॉट्स होते हैं ता के ऊपर कितने डॉट्स होते हैं दो टू डॉट्स होते हैं आपने इनके ऊपर टू डॉट्स की मदद से पहचानना है कि ये लेटर
ता है, ठीक है? एक दफा मिलकर पढ़ें, ता ता ता। जी, ता के बाद कौन सा लेटर आता है? सा। सा, सा के ऊपर जैसे कि अभी हमने पढ़ा था स्क्रीन पर, कितने डॉट्स होते हैं? थ्री डॉट्स होते हैं। सा के ऊपर कितने डॉट्स होते हैं? थ्री डॉट्स होते हैं। जी, तो अब हम और पढ़ेंगे इनके बाद आने वाले लेटर्स। स्क्रीन पर आप सब मेरे साथ मिलकर पढ़ें, जीम जीम जीम। ये कौन सा लेटर आपके सामने आ रहा है? जीम। एक दफा फिर से पढ़ेंगे, जीम जीम। जी, तो जीम के बाद जो लेटर है, हा हा। एक बार फिर से पढ़ें, हा हा। हा कहाँ से अदा होगा? हल्क, हल्क के दरमियानी हिस्से से हा अदा होगा। मिलकर पढ़ें, हा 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 हा। जी, तो हा के बाद कौन सा लेटर है? खो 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 खो। हम खा नहीं पढ़ेंगे, हम क्या पढ़ेंगे? खो खो खो। जी, तो जैसे कि अभी हमने अलिफ के बाद आने वाले थ्री लेटर्स की शेप को समझा, सा तक हमने पढ़ा, अब हम सा के बाद जो अभी हमने स्क्रीन पे लेटर्स पढ़े, जीम हा एंड खो, इनकी शेप्स को अब हम समझेंगे। जी, तो इनकी जो शेप है वो सेम है सा के, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अलिफ के बाद आने वाले थ्री लेटर्स की शेप सेम है, इसी तरह से सा के बाद आने वाले थ्री लेटर्स की शेप भी सेम है। हमें इसमें भी डॉट्स की मदद से पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है, ठीक है? अब जैसे कि हमने पढ़ा स्क्रीन पर, आप सब ने देखा जीम हम पढ़ रहे थे तो वन डॉट शो हो रहा था, सेंटर में वन डॉट शो होगा तो वो कौन सा लेटर है? जीम। जी। फिर से पढ़ेंगे, जी। आप सब भी मिलकर साथ पढ़ेंगे, जीम जीम जीम। जीम के बाद कौन सा लेटर आता है? हा हा हा। कोई भी डॉट ना हो तो वो लेटर कौन सा है? हा हा को ठीक से अदा करेंगे, पढ़ेंगे हा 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 हा। बिल्कुल ठीक। इसके बाद हा के बाद कौन सा लेटर है बच्चों? खो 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 खो। खो के ऊपर वन डॉट से आपने पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है? खो खो खो। एक बार फिर से पढ़ें, खो खो। वेरी गुड। अब आप सब ने मिलकर मेरे साथ पढ़ना है, जी, अलिफ अलिफ। बा बा ता ता सा सा। जीम जीम। हा हा। बच्चों हा को हम फिर से अदा करेंगे, हा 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 हा। खो खो खो। जी, तो हमने लेटर्स पढ़े अलिफ से लेकर खो तक। अब मैं आप सब लोगों से ये लेटर सुनूंगी। उम्मीद करती हूँ आप सब ने बहुत अच्छे से समझा होगा। अब ये सारे लेटर्स जो हमने बोर्ड पे पढ़े मैं आप सब लोगों से सुनूंगी। मुझे बताइए कौन आएगा मुझे यहाँ पर बताने? जी, आप मुझे अपना नाम बताएंगे? मोहम्मद शाहजैन। मोहम्मद शाहजैन। जी शाहजैन, आप आएंगे, आप इधर आइए, आप मुझे ता लिख के बताएंगे। साथ साथ मुझे बताइए ता के ऊपर कितने डॉट्स होते हैं? टू। टू डॉट्स की मदद से हमें पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है? ता। ता। फिर से पढ़ेंगे, ता ता। जी शाहजैन, ये कौन सा लेटर है? ता ता। उसके बाद आप मुझे बताएंगे कि बा की शेप कैसी होती है? मुझे बताएं बा की शेप कैसी होती है शाहजैन? बा की शेप कैसी होती है पहले आप मुझे बताएंगे। सेम होती है, ठीक है? जिस तरह आपने ता लिखा, अब मैंने आपसे पूछा आप मुझे बा लिख के बताएं, तो आपने बताना है कि बा की शेप तो सेम होती है लेकिन उसके ऊपर या नीचे कितने डॉट शो होते हैं? वन डॉट शो होता है। वेरी गुड। वन डॉट की मदद से आपने पहचानना है कि ये कौन सा लेटर है?
बा बा वेरी गुड। अच्छा जी मुझे बताइए जीम हा और उसके बाद कौन सा लेटर आता है? खो। अब आप मुझे यहाँ पे खो लिख के बताएंगे जी, और खो के ऊपर टू डॉट्स, वन डॉट, वेरी गुड, वन डॉट शो होता है जी। तो ये कौन सा लेटर है? खो। खो जी शाहजहान, तो आपने यहाँ पे लेटर लिखा खो, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आपने अच्छे से समझा। शाहजहान आपको समझ आया? जी। बहुत शुक्रिया शाहजहान, आप जाके बैठे और आप सब एक दफा मिलकर मेरे साथ पढ़ेंगे। एक दफा फिर मैं आपको पढ़ाऊंगी। पढ़े अलिफ, अलिफ, बा, बा, ता, ता, सा, सा, जीम, जीम, हा, हा, खो, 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 खो। बिल्कुल ठीक जी। तो यहाँ पे हमने हरूफ तहजी के कुछ लेटर सीखे अलिफ से लेकर खो तक, अलिफ से लेकर खो तक हमने पढ़ा। उम्मीद करती हूँ आप सब ने बहुत अच्छे से समझा होगा। जी प्यारे बच्चों, आप सब ने अच्छे से समझा, आपने इन लेटर्स की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह मैं आप सब से ये सुनूंगी जी। तो जैसे कि आप सबको प्रोग्राम के आगाज़ में बताया था कि हम अपने प्रोग्राम के अख्तिताम में अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक सीखेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की अच्छी बात की तरफ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना औलन नासि बिल्लाहि तआला मन बदअहुम बिस्सलाम, के लोगों में अल्लाह ताला के नज़दीक वो शख्स है जो सलाम में पहल करे। नाज़रीन, ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी सुन्नत मुबारक है कि वो सलाम में पहल फरमाते थे। तो हमें भी चाहिए कि जब हम किसी से मुलाकात करें तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम भी सलाम में पहल करें। मैं आप सबका और यहाँ मौजूद अपने बच्चों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और उम्मीद करती हूँ आपने इस आज की इस क्लास से बहुत कुछ समझा, सीखा और जाना होगा। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नूनुन नून क़लमुन मिन वहयिल क़ुरआन, नूनुन नून यक्तुबु ली शारन मौज़ून, नूनुन नून क़लमुन मिन वहयिल क़ुरआन, नूनुन